वेलकम टू द चैनल गाइस, अजय यार। आज का व्लॉग एकदम छोटा और स्ट्रेट फॉरवर्ड व्लॉग होने वाला है। मैं अपनी होंडा ऑडिसी की वैन चला रहा था। चलाते चलाते मुझे ऐसे क्लिकिंग आवाज़ आ रही थी। तो यूजुअली जब भी क्लिकिंग आवाज़ ऐसे आती है, दो चीज़ होती है कि इधर टायर में ऐसे पत्थर अटका हुआ है या तो टायर के अंदर खीला घुस गया। तो मैंने चेक किया तो टायर के अंदर खीला निकला। तो यूजुअली अगर खीला ऐसे साइड में होता है ना, तो वो टायर पैच नहीं कर सकते। मेरे केस में लकीली ऐसे बीच के आजू बाजू में, तो मैंने एक टायर का पैच किट लेके रखा था। तो मैं आपको दिखाऊंगा कौन सा किट है वो। कल की अगर आप इधर आओगे, गाड़ी लोगे, तो एक किट रख देना गाड़ी में। $10 का किट मिलता है, जस्ट इन केस कभी इमरजेंसी होएगी, आप अगर आउट ऑफ टाउन गए हो या जैसे मेरे जैसी सिचुएशन हो गई, तो आप खुद रिपेयर कर सकोगे। तो मैं अभी आपको वो किट दिखाता हूँ और मैं आपको प्रोसीजर भी बताऊँगा मैं क्या कर रहा हूँ उसके साथ। तो देखो, ये वाला किट है। किट का नाम है स्लाइम। ज़रूरी नहीं है यही नाम का आपको लेना चाहिए। walmart.com, amazon.com, eBay पे, किधर भी ऑनलाइन या तो लोकल ऑटो पार्ट स्टोर में आप देखोगे तो ये ऐसे टाइप का किट आराम से मिल जाएगा। तो अभी इसके साथ मैं क्या करने वाला हूँ, खीला निकालूंगा। खीले में जो होल होएगा, आई मीन टायर में, ये अंदर डाल के उसको ऐसे थोड़ा स्मूथ करूँगा इससे, ठीक है। फिर ये जो है ये एक पीस में निकालूंगा और इसके अंदर डाल के उसको घुमा डालूंगा, ठीक है। फिर क्या होएगा, ये पीस सीधा ऐसे टायर के अंदर डालने का इसके साथ में, और जब भी आप बाहर निकालोगे ना तो ये अंदर रह जाएगा टायर के, और वो जो होल है उसको सील कर देगा। अभी ये वाला है रबर सीमेंट। मैंने आज तक कभी लाइफ में ये यूज़ नहीं किया। आई डोंट थिंक मेरे को इसकी ज़रूरत पड़ेगी, पर अभी जो मैं करने वाला हूँ मैं आपको दिखाता हूँ और फिर आपको आइडिया आ जाएगी। तो ये देखो, ये वाला कीला है जो मैं बोल रहा था। अभी देखना, मैं थोड़ा ही बाहर निकालूंगा ना तो हवा की आवाज़ आना चालू होगी। ये देखो, तो जैसे ही ये निकलेगा पूरा बाहर बहुत हवा निकलेगी। तो मैं क्या करूँगा, कीला निकलेगा उसके बाद सीधा राइट अवे ये डाल के उसको वो एरिया को स्मूथ कर डालूँगा। तो मैं अभी आपको दिखाता हूँ मैं क्या अभी जाके मैं अपना प्लायर लेके आया। तो ये देखो, ये हो गया। अभी ये अंदर डालूँगा, ठीक है। ये खाली मैं ऐसे स्मूथ कर रहा हूँ। तो ये पूरा अंदर डालूँगा, राइट अवे पसीना निकलना चालू हो जाएगा। तो इसको मैं अंदर रख रहा हूँ अभी, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल ऐसे ही छोड़ने वाला हूँ। तो अभी इसको थोड़ा ऐसे फ्लैट करूँगा इधर से, ठीक है। फ्लैट इसके लिए कर रहा हूँ कि इसके अंदर आराम से स्लाइड हो जाए, क्योंकि ये ऐसे ना एकदम ऐसे ग्लू टाइप है। तो इसे एकदम चिपकी मटेरियल है। इमेजिन करो आप रबर, और रबर के ऊपर ऐसे ग्लू लगा हुआ, ऐसी टाइप की फील है इसकी। तो ये अभी देखो डाल रहा हूँ इसके अंदर, ये इसे दिख रहा है ना, और फिर सीधा ये अभी टायर में जाएगा। अभी ये निकाल रहा हूँ बाहर। थोड़ा दम लगाना पड़ेगा। देखा, हवा बंद हो गई, तो ये पूरा डालना पड़ेगा अंदर। जितना अंदर जा सकता है ना उतना डालने का, और फिर बाहर खींच डालने का। तो दम लग रहा है काफ़ी, वो प्रॉब्लम नहीं है। पर देखो, इतनी ह्यूमिडिटी है ना इधर ह्यूस्टन टेक्सास में, थोड़ा भी मेहनत वाला काम या दम वाला काम होता है ना, राइट अवे विदिन 1 मिनट पसीना निकलना चालू हो जाता है। तो अभी हो गया है ऑलमोस्ट, विदिन 5 मिनट्स अपना काम ख़त्म हो जाएगा। मैं इसे बाहर निकालूंगा। ये देखो, ये आ गया बाहर। अभी ये जो पीस है वो मैं काट दूंगा, ब्लेड से वो काट देते हैं। टायर इन्फ्लेटर पड़ा है, जितनी भी हवा लूज़ हुई है वो भर डालूंगा अभी।
तो ये मैंने एक्चुअली विंडो टिंट ख़रीदा था एक टाइम पे, उसके साथ में मेरे को ये सब मिले थे। तो ये मेरा टायर इन्फ्लेटर है, ये मैंने लिया था अमेज़ॉन से, सेल पे लगा था जब भी मैंने लिया था। तो ये $10 to $15 में पड़ा था। तो मैंने 3 या 4 लेके हर एक गाड़ी में रख दिया है इमरजेंसी के लिए, और ये वाला मैंने रखा है गैराज में। तो अभी इससे ऊपर से खाली थोड़ा काट दूंगा, फुल एकदम नीचे तक जाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो गया। ये जब भी अभी गाड़ी चलेगी खुद ही एकदम इवन आउट हो जाएगा। ये बाकी का सब ले लूँ, नेक्स्ट टाइम के लिए काम में आएगा वापस। तो ये देखो, ये लोग इसके बाद लंबी वायर प्रोवाइड करते हैं, काफ़ी लंबी है। सॉकेट है इधर, ये पार्ट गया है इसके अंदर। ये ओडिसी में ना मेरे को वैन इसे ऑन पोजीशन पे रखना पड़ता है पावर के लिए। तो इसके अंदर एयर होज है, ये वाला पार्ट है इसके अंदर गया। ठीक है, कल सुबह तक तो मेरा टायर फुल शायद पंचर हो जाएगा। ये इसको बंद कर दिया, ये अभी लॉक हो गया। ये सीधा अभी ऑन इधर से। तो ये एटलीस्ट 30-32 पे होना चाहिए। तो अभी उसका प्रेशर इतना नीचे था ना, इसके लिए लगेगा इसको कम से कम 15 मिनट के आसपास, क्योंकि ये स्लो वाला है। तो 15 मिनट में अपना काम हो जाएगा। तो टोटल ये प्रोसेस को मेरे को टायर इन्फ्लेट के साथ में आधा घंटा लगा। ये हो गया ऑफ, ये ऑफ हो गया, ये आ गया, ये लगा दिया कैप। अभी इन मोस्ट केसेस इसके ऊपर यूजली अगर आपको मेक श्योर करने का है ना कि लीक नहीं हो रहा है, तो पानी डालते हैं या साबुन का पानी, और अगर बबल्स आना चालू होंगे तो यानी लीक हो रही है। पर मैं कॉन्फिडेंट हूँ इसमें लीक नहीं है। एक चीज़ आपको बता देता हूँ, अगर ये पार्ट राइट, इसको साइड वॉल बोलते हैं, या ये पार्ट, ये भी साइड वॉल है, अगर इधर खीला होता था ना तो मैं सीधा कल जाके नया टायर लगा देता था, क्योंकि इट इज़ नॉट कंसिडर्ड सेफ़। या इसे बीच के साइड पे, इसके लिए मैंने पैच किया। ऐसा एक किट लेके आप अपने गाड़ी या घर में रख देना, कभी भी इमरजेंसी होएगी तो आपको काम में आ जाएगा। बेस्ट चीज़ ये होती है ये सब चीज़ों के साथ कि आप किसी और के ऊपर कभी भी डिपेंडेंट नहीं होगे अगर इमरजेंसी हो गई तो आई विल सी ऑन नेक्स्ट टाइम। ये अभी हीरो नींद से उठा है।